الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه طبعا لما جئت به أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري في الصحيح. میرے محترم بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، اللہ تبارک و تعالی نے جو دین ہمیں عطا فرمایا ہے یہ کامل ہے، مکمل ہے. یہ دین دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کا ضامن ہے. اس دین کے جس باب کو بھی بیان کیا جائے، جس چیپٹر، جس عنوان کو بھی بیان کیا جائے، وہ سراپا خیر ہے، سراپا رحمت ہے، سراپا رہبر و رہنما ہے. ابھی قریب میں حج گزرا ہے، جس میں اگرچہ دکھ کی بات ہے کہ چند مسلمانوں نے شرکت کی. ہمارے اعمال کی سزا ہے، کسی کو کیا کوسا جائے. ہم نیک ہو جائیں، اللہ حرمین کھول دے گا انشاءاللہ. تو حج گزرا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی حج کیا تھا. تو میرے نبی کی زندگی کا ایک باب آپ کا حج بھی ہے. انہی گزشتہ ایام کی نسبت سے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حج عرض کرنا چاہتا ہوں، مختصر طور پر، کہ آپ نے حج کیسے کیا، اور پھر آپ نے حج کے اندر جو تقریریں کی، جو بیانات کیے، جو آپ نے خطبے دیے، ان میں آپ نے امت کو کیا بتایا. اس لیے کہ آپ کی زندگی کا تو وہ آخری حج تھا، آپ کا صحابہ کے ساتھ وہ آخری اکٹھ تھا. اس کے بعد تو پھر کبھی اس طرح مل بیٹھنا نہ ہونا تھا، اس لیے کہ آپ نے دنیا سے چلے جانا تھا. تو آپ نے زندگی بھر کے نچوڑ اپنے حج کی تقریروں میں جا بجا بیان کر کے بیان فرما دیے. تو وہ انشاءاللہ میں بیان کروں گا. پہلے میں اللہ کے نبی کا حج عرض کرتا ہوں، اگر وہ مکمل ہو گیا تو آپ کے تقریریں بھی بیان کر دوں گا، نہ ہوا تو پھر انشاءاللہ اگلے جمعے میں. آپ حج کے لیے گئے سن 10 ہجری میں، یہ مارچ کا مہینہ ہے، اور 632 عیسوی ہے، یعنی آپ کا حج گرمیوں کا حج ہے. اس لیے کہ آج بھی حرمین میں جنوری میں لوگ پنکھے استعمال کرتے ہیں. مکہ مکرمہ میں جنوری میں، دسمبر میں پنکھا استعمال ہو رہا ہوتا ہے. آپ سوچیں تو مارچ میں کیا گرمی ہوگی. تو اللہ کے نبی نے حج مارچ میں کیا، 632 عیسوی، اور ادھر آپ نے حج کیا ذوالقعدہ ذوالحجہ میں، اور 10 ہجری میں. تو آپ نے جب حج کا ارادہ کیا، بظاہر تو میں آپ کا سفر حج بتا رہا ہوں، اور یہ بتانا بھی ہمارے دین کا حصہ ہے، لیکن اس حج کے ساتھ ساتھ اور بہت ساری باتیں ہمیں معلوم ہوتی چلی جائیں گی کہ آپ کی زندگی ایک کامل زندگی تھی. آپ کے عملوں میں ایک سمندر تھا دروس کا، پیغامات کا، رہنمائیوں کا، رہبریوں کا. آپ نے حج کا ارادہ کیا تو آپ نے عمومی اعلان کروا دیا کہ اس سال میرا حج کا ارادہ ہے، جس نے چلنا ہو وہ تیاری کر لے. تو جیسے یہ خبر پھیلی تو مسلمانوں میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی، اور خوشی کی لہر دوڑتے ہی مسلمان تیاریاں کرنے میں مشغول ہو گئے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کی سعادت نصیب ہوگی. اور آپ کے ساتھ کا حج بلا شبہ بہت بڑی سعادت ہے، اور یہ سعادت آج ہمیں بھی مل سکتی ہے. یہ عجیب، اللہ کے نبی بھی کوئی عجب رحمت للعالمین تھے، ایسے سراپا رحمت تھے. آج تک آپ کی رحمت برستی ہوئی نظر آتی ہے. اب آپ کے ساتھ حج کرنے کا جب اعلان ہوا تو سب جمع ہوئے، مدینہ منورہ کے مسلمان اور باہر کے مسلمان، قبائل کے مسلمان، حتیٰ کہ دور دراز تک جیسے خبر پہنچتی گئی، اللہ کے نبی جا رہے تھے مدینہ سے مکہ کی طرف، راستے کے قبائل پہلے سے تیار کھڑے تھے، تو راستے میں وہ آپ کے ساتھ ملتے چلے گئے، ملتے چلے گئے. جب آپ عرفات میں پہنچے ہیں تو جو صحابہ آپ کے ساتھ وہاں جمع ہو چکے تھے، ان کی تعداد ایک روایت کے مطابق 1,24,000، دوسری روایت میں 1,44,000 تھی.
1.5 लाख सहाबा जमा हो चुके थे। उस ज़माने में ये बहुत बड़ी तादाद है, 1.5 लाख। हर एक की ये खुशी थी, सआदत थी कि मुझे अल्लाह के नबी की रफाकत हज नसीब हो, कि मैं हज में आपके साथ हूँ, कि मैंने आपके साथ हज किया है। लेकिन कुर्बान जाऊँ आका मदनी अलैहिस्सलाम पर, ऐसा खूबसूरत रहमत भरा दीन लेकर आए, हमारे लिए भी इंतज़ाम कर गए कि मेरे बाद में आने वाले उम्मतियों, तुम तो मेरे साथ हज नहीं कर सके, अगर तुम भी मेरे साथ हज करना चाहते हो तो एक रास्ता बता के जाता हूँ। आपने फरमाया, बुखारी की हदीस है, उमरतुन फी रमदान तअदिलु हज्जतन मईया, जो आदमी भी ज़िंदगी में कभी भी रमज़ान शरीफ में उमरा कर लेगा, अल्लाह क़यामत वाले दिन उसके जब उमरे को तोलेगा, तअदिलु जब तोलेगा, तो उसका वज़न नेकी का उतना होगा जितना उस शख्स का होगा जिसने मेरे साथ हज किया था। रमज़ान में उम्रे का सवाब अल्लाह के नबी के साथ हज करने के सवाब के बराबर है। लिहाजा हम में से हर एक में ये तलब, तड़प, ख्वाहिश, तमन्ना, अर्ज़, उमंग, दिल का जज्बा, कुड़न, दर्द, फिक्र होनी चाहिए कि या अल्लाह मुझे रमज़ान का उम्रा नसीब फरमा, रमज़ान का उम्रा नसीब फरमा, कि आका के साथ हज नसीब हो जाएगा। और जिनको भी आका के साथ हज नसीब हुआ सारे बख्शे जाएंगे, और हमें अल्लाह के नबी के साथ हज नसीब हो गया तो उनके कदमों में इंशाल्लाह हमें भी जगह मिल जाएगी, हम भी बख्शे जाएंगे। बाकी ये बात तलब और तड़प की है, इस बात का ताल्लुक पैसे के साथ नहीं है। जो चाहता है रमज़ान का उम्रा नसीब हो, इसके लिए पैसों की कोई ज़रूरत नहीं, और पैसा होना इस बात की गारंटी नहीं है कि उम्रा रमज़ान नसीब होगा। आप अपने दाएं बाएं नज़र दौड़ा के देख लें, कई ऐसे अफराद मिलेंगे जिनके पास गुंजाइश है कि रमज़ान का उम्रा कर सकते हैं लेकिन नहीं किया होगा, और कई ऐसे मिलेंगे जिन्होंने, जिनके पास गुंजाइश नहीं है लेकिन उम्रा रमज़ान हो चुका है। इसका ताल्लुक ऊपर वाले के साथ है, इसका ताल्लुक बुलावे के साथ है। जो भी अल्लाह को पुकारेगा, अल्लाह को बुलाएगा, अल्लाह के आगे बिलकेगा, तड़पेगा, आहें भरेगा और उठकर दुआएं मांगेगा, मेरा रब उसका फ़ैसला कर देगा। जिसका रब फैसला कर देगा वो चल देगा, और जिसका रब फैसला नहीं करेगा वो मालों के ढेर के ऊपर भी सो जाए तो मेरे रब के घर का दीदार नहीं कर सकता। इसलिए हम ये तमन्ना रखें, तलब रखें, और दो नफिल रोज़ाना पढ़ा करें। आज से पक्की नीयत कर लें, दो नफिल सिर्फ इसके कि अल्लाह मुझे रमज़ान का उम्रा नसीब फरमा, अल्लाह मुझे रमज़ान का उम्रा नसीब फरमा। फिर ये ना देखना कि मैं तो गरीब आदमी हूँ, फिर ये अखबारों पे अखबार की खबरों से ना डरना कि जी रमज़ान का उम्रा इस दफ़ा महंगा हो गया है, 2.5 लाख रुपए ले रहे हैं, 3 लाख लें, 4, वो भला 10 लाख का हो जाए, जिसने बुलाना है उसके लिए 10 लाख और 10 रुपए बराबर है, उसको क्या मसला है। मसला तो मुझे है ना, और मैंने तो जाना नहीं, मुझे तो किसी ने बुलाना है, जिसने बुलाना है उसके पास सब कुछ है। तो हम अल्लाह को पुकारेंगे वाजिब बुला लेगा। शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह का हज का इरादा हुआ, बिल्कुल गुंजाइश नहीं थी, आबीती में लिखा है, कहा मैं दुआओं में लग गया, कहा जब हज का मौका आ गया अल्लाह ने इज्जत के साथ मेरे हज का इंतज़ाम कर दिया। हज भी तो अल्लाह बुलाता है, लेकिन लोगों के माल पे भी नज़र ना हो। ये बाद दफ़ा आदमी किसी को इशारे में भी कह देता है, जी अल्लाह आपको बहुत अजर अता फरमाए, आप मुझे हज करा दें, मुझे उम्रा करा दें। तोहफ़े ऐसी सोच पर भी और ऐसे बोल पर भी, ये तो भीख है, ये तो आगे किसी और के आगे झोली फैलाना है। झोली फैलाने का दर एक ही है बस, ज़बान खोलने का दर एक ही है, और दिल की सुई का रुख भी रखने के लिए भी दर एक ही है। हमने ना किसी के माल पे नज़र रखनी है, ना किसी से मांगना है, ना किसी से इशारा किनाया करना है, हमने उसको पुकारना है, वो खुद इंतज़ाम करेगा। मेरे अपने रोज़गार को बढ़ा दे, या कोई मिन्नत करके मुझे पैसे दे जाए कि मेहरबानी करो मेरे ऊपर एहसान लगाओ उम्रा कर लो, तो अगर कोई मिन्नत करके हाथ जोड़ के एहसान लगवा के जाए तो फिर इज्जत का उम्रा है, अल्लाह नसीब कर दे ठीक है, और अल्लाह चाहे अपने रोज़गार में बरकत दे दे, लेकिन इज्जत नफ्स को मजरूह करके कभी नहीं जाना हरम है। कभी किसी के आगे झुक कर और भीगी बिल्ली बनकर और जी जी करके नहीं जाना, ऐसे उम्र और हज की हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि जिसके आगे हमारे जज्बात मजरूह हों, हमारी इज्जतें मजरूह हों और हमारी आंखें उसके आगे झुकें। हम अल्लाह को पुकारेंगे, अल्लाह से मांगेंगे, उसी पर सुई दिल की अटकाएंगे, उसी के आगे झोलियां फैलाएंगे, उसी के आगे आंसू बहाएंगे,
उसी के आगे तड़पेंगे, फिर वो इंतज़ाम करेगा तो इज़्ज़त से करेगा, फिर हम किसी के आगे झुके नहीं होंगे। सारी ज़िंदगी के लिए अर्ज़ करता हूँ, किसी के आगे माल के लिए ना झुकना, अपनी ज़रूरत किसी के आगे ना रखना, किसी की इज़्ज़त इसलिए ना करना कि ये माल वाला है। अल्लाह तुम्हें दुनिया में रुसवा कर देगा, अल्लाह तुम्हें दुनिया में रुसवा कर देगा। और अगर दिल की सुई अल्लाह पे रखी, दुआएं अल्लाह से मांगी, निगाहें अल्लाह पे डालें, लोगों के मालों से बेनियाज होकर रहे, किसी मालदार के माल का दिल पर कोई हैबत और रोब नहीं है, अल्लाह इज़्ज़त की ज़िंदगी देगा तुम्हें, ज़रूरतें इज़्ज़त से पूरी करेगा, और इज़्ज़त की मौत और इज़्ज़त का जीना नसीब करेगा, वरना ज़िल्लत की ज़िंदगी नसीब होगी। और रिज़्क उतना ही मिलेगा जो मेरे रब ने मुकद्दर में लिखा है। किसी के आगे सवाल करने से रिज़्क बढ़ता नहीं है। सवाल करने वाला सारी ज़िंदगी के लिए रब से अपने लिए भिखारी होना लिखवा लेता है। हदीस है कि जो आदमी सवाल का दरवाज़ा खोलता है, फ़तहल्लाहु अलैहि बाबल फ़क्र, जो सवाल का दरवाज़ा खोलता है अल्लाह उस पर गुर्बत का दरवाज़ा खोल देता है, गुर्बत का दरवाज़ा खोल देता है। लोगों से मांगने वाला, लोगों के आगे ज़रूरतें रखने वाला, लोगों के मालों को देखने वाला, ललचाई नज़रें डालने वाला दुनिया में रुसवा भी होता है और हमेशा के लिए गुर्बत का ठप्पा भी लगवा लेता है। और जो आदमी अपनी मुराद अल्लाह के आगे रखता है, लोगों से नहीं मांगता, ये भी हदीस है, वो अल्लाह से मांगता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रोज़ी का इंतज़ाम कर देता है, अल्लाह उसके लिए रोज़ी का इंतज़ाम कर देता है। जो लोगों से नहीं मांगता अल्लाह से मांगता है, और जो लोगों से मांगता है अल्लाह उस पर गुर्बत की मोहर लगा देता है, गुर्बत का दरवाज़ा खोल देता है, फिर वो सारी ज़िंदगी गरीब ही रहता है, मांगता ही रहता है। और जो अल्लाह से मांगता है तो फिर वो लोगों को देता है। अलयदुल उलिया खैरु मिन अलयद सुफला, मेरे आका का फरमान है, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। तो हम अल्लाह से ऊपर वाला मांगेंगे, हम अल्लाह से नीचे वाला क्यों मांगें? अल्लाह हमें देगा, हम लोगों को देंगे, लोग देंगे, हम नहीं लेंगे, हम हाथ हटा लेंगे। हम उस अल्लाह से कहेंगे कि तेरे आगे हाथ फैलाता हूँ। जब उसके आगे आदमी हाथ फैलाता है फिर वो ख़जानों के दरवाज़े खोल देता है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह के नबी ने फरमाया मैंने हज पे जाना है मेरे साथ चलो, तो 1.5 लाख 1,44,000 अफराद अल्लाह के नबी के साथ हज किया उन्होंने, इस सआदत को पाने के लिए कि आका की रफाकत में हज नसीब हो। और वो आज हमें भी नसीब हो सकता है उमरा रमज़ान के ज़रिए से, जिसके लिए मैंने इतनी लंबी बात कर दी कि हमने अल्लाह से मांगना है और उससे लेना है, वो हमें हज नसीब करेगा, उमरा रमज़ान नसीब करेगा, तो आका की रफाकत का हज नसीब होगा। आपने ऐलान किया, सहाबा बहुत सारे मदीना मुनव्वरा और कुर्ब जिवार के जमा हो गए, 25 ज़िलकादा बरोज़ हफ्ता जोहर की नमाज पढ़कर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना मुनव्वरा से रख्ते सफ़र बांधा है हज का। आप वहाँ से निकले हैं हफ्ते वाले दिन, और आगे आकर आपने ज़ुल्हुलैफ़ा में पड़ाव डाला है, रात को आप वहाँ ठहरे। आज उसका नाम ज़ुल्हुलैफ़ा है, बीर अली भी कहते हैं। मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा आते हुए गालबन कोई 10-12 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, 9-10 किलोमीटर के फासले पर बहुत बड़ी मस्जिद है, मस्जिद ज़ुल्हुलैफ़ा के नाम से। यहीं अल्लाह के नबी ने रात को पड़ाव डाला, आपकी बीवियाँ अज़वाज मुतहरा साथ थीं, सुबह आपने एहराम बांधा। इससे मालूम हुआ कि सफ़र में अगर बीवी साथ हो तो ये सुन्नत रसूल है, सफ़र हज में बीवी साथ हो इसका सवाब उस हज से ज़्यादा है जिस हज में बीवी साथ ना हो, ये सुन्नत है मेरे पैगंबर की, और उलमा ने बकायदा इसके तहत लिखा है। ज़िमन में मसला आगे अर्ज़ कर देता हूँ, मुस्लिम की हदीस है, मियाँ बीवी का एक बिस्तर पर सोना सुन्नत है, मियाँ बीवी का अलग अलग बिस्तर पर सोना कम सवाब है और एक बिस्तर पर सोना ज़्यादा सवाब है। सवाब की नीयत से आदमी सो सकता है, सोया करे। अगले दिन सुबह हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी चलो बताता चलो, जिस रात आपने वहाँ ज़ुल्हुलैफ़ा में पड़ाव डाला है, आपको आपने रात को तमाम अज़वाज मुतहरात से कुर्बत फरमाई है, तमाम अज़वाज से। अगले दिन फिर आपने एहराम बांधा है, ये भी सुन्नत हुई कि एहराम से पहले कुर्बत सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगला दिन हो गया, एहराम बांधा और आप ऊँटनी पर सामान बांधा और सवार होकर आप चल पड़े हज के लिए।
अब रास्ते में जब एक जगह पहुँचे तो आपने वहाँ वादी रोहा पर आप वहाँ पहुँचे, आपने वहाँ नमाज़ पढ़ी और आपने फरमाया कि यहाँ 70 नबियों ने नमाज़ पढ़ी है। याद रखें, सारे अम्बिया ने हज किया है, सारे अम्बिया ने हज किया है, सारे बड़े उलमा ने, तकरीबन सब बड़े उलमा ने हज किया है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने 55 हज किए हैं, 55। उम्र कितनी थी? 70 साल। सन 80 हिजरी में पैदा हुए, 150 हिजरी में इंतकाल हुआ, 70 साल उम्र है, 55 हज हुए हैं। और आदमी 15 साल की उम्र में बालिग होता है, बालिग होते ही हज शुरू किया और आखिरी साल तक हज करते रहे। हज तो महमूद चीज़ है, मतलूब चीज़ है, और हज पे जाने के लिए पैसे की कतअन ज़रूरत नहीं है, हज पे जाने के लिए उसकी तरफ से कबूलियत की ज़रूरत है। वो बुला लेगा तो बग़ैर पैसे वाले को बुला लेगा, नहीं बुला लेगा तो पैसे वाले भी रह जाएंगे। तो अल्लाह के नबी चल पड़े, बैदा पर रोहार पर पहुँचे, आपने वहाँ पर नमाज़ पढ़ी, आप आगे पहुँचे। आपका सामान और सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु का सामान एक ही ऊँटनी पर था, और वह ऊँटनी हज़रत अबू बकर के ग़ुलाम के हवाले थी कि तुमने इस ऊँटनी का ख्याल रखना है। आप वादी अर्ज में पहुँचे, बैठे तो आपकी वो ऊँटनी गुम हो गई थी, ग़ुलाम भी साथ ही गुम था। आप बैठे इंतज़ार करते रहे कि बाकी के ऊँट पहुँच गए, मेरा ऊँट भी नहीं पहुँचा, ऊँट वाला भी नहीं पहुँचा। सिद्दीक अकबर भी परेशान कि हमारा ऊँट नहीं पहुँचा। थोड़ी देर बाद सिद्दीक का ग़ुलाम आ गया, कहा हज़रत वो ऊँट गुम हो गई है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु नाराज़ हो गए, गुस्से होने लगे उन पर कि तुमने क्यों ऊँट गुम कर दिए है। उनको इस पर गुस्सा आ रहा था कि आका का सामान इसके ऊपर था, ये ऊँटनी को गुम करने की चीज़ थी, पूरी देखभाल करते। अल्लाह के नबी मुस्करा रहे थे और सहाबा से कह रहे थे सिद्दीक अकबर की तरफ इशारा करके, देखो देखो ये मुहर्रम क्या कर रहा है, यानी सिद्दीक ने एहराम बांधा और गुस्सा कर रहा है, तो आप इसको नापसंद फरमा रहे थे। तो फिर वो गुस्सा कर रहे थे तो आप उसको मना उनको मना फरमा रहे थे कि गुस्सा अच्छा नहीं, और गुस्सा इसलिए कर रहे थे कि आका का सामान गुम हो गया है, और आप तरबियत फरमा रहे थे आने वाली नस्लों की कि एहराम बांध कर तो गुस्सा नहीं सजता। खैर, आप बैठे थे, थोड़ी देर में अबू कैस और साद दो सहाबी हैं अपनी ऊँटनी लेकर आ गए कि या रसूलल्लाह आपका ऊँट गुम हो गया है, हमारा ऊँट हाजिर खिदमत है। तो आपने फरमाया अल्लाह बरकत दे आपके माल में, मुझे मेरा ऊँट मिल गया है। इतने में आपका वो ऊँट भी मिल गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर आगे सफ़र जारी रखा। आप पहुँचे वादी अजरक पर, जब वादी अजरक पर पहुँचे तो आपने फरमाया वो मंज़र आज भी गोया मेरी आँखों के सामने है। जब यहाँ से सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे, हज के लिए जा रहे थे, कानों में उंगलियाँ दी हुई थीं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ज़ोर ज़ोर से पढ़ रहे थे, आज भी मुझे ऐसे लगता है कि जैसे मूसा यहाँ से गुजर रहे हों। फिर सरफ मकाम पर जब आप पहुँचे तो हज़रत आयशा रोना शुरू हो गई। तो अल्लाह के नबी ने पूछा क्या हुआ? कहने लगे या रसूल अल्लाह मुझे हैज शुरू हो गया, मेंस शुरू हो गए। तो अल्लाह करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए अम्मी आयशा पर कि उनके इस वाक़े की वजह से क़यामत तक आने वाली मुसलमान औरतों का मसला हल हो गया कि हज पे जाने वाली औरत, उम्रे पे जाने वाली औरत को अगर मेंसेज आ जाए तो क्या करे, क्या वो वापस चली जाए या अपना हज और उम्रे के सफ़र को जारी रखे। हज़रत आयशा रोना शुरू हो गई तो आपने फरमाया आयशा ये कौन सी रोने की बात है, ये तो सारी औरतों को पेश आता है, तो हैज के साथ भी हज हो सकता है, हैज के साथ भी उम्रा हो सकता है। तो आपने उसी हैज के साथ उनके हज के सफ़र को जारी रखवाया तो मसला मालूम हो गया कि हैज आ जाए तो फिर भी औरत को वापस आने की ज़रूरत नहीं है, अपने सफ़र को बरकरार रखे। अलबत्ता उस वक्त पर किसी आलम से रब्ता कर ले कि मुझे हैज आ गया, मैंने जाकर क्या करना है। मसलन एक मसला मैं अर्ज़ कर देता हूँ, अगर वो एहराम बांध चुकी है और उसको हैज आ गया है तो वो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, वो अपने इसी एहराम के साथ रहे, जब हरम शरीफ पहुँचे तो वह पाकी का इंतज़ार करे, जब पाक हो जाए तो फिर वो गुसल करके दूसरा एहराम बांधे बग़ैर उसी पिछले एहराम के साथ, पाकी का गुसल करके बैतुल्ला में जाए, उमरा करना है उमरा करे, जो करना है उमरे के लिए गई है तो अपना तवाफ़ करे और उमरा करे। और अगर उसने एहराम नहीं बांधा था, पहले मेंसेज शुरू हो गए तो अभी कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, मेंसेज की हालत में एहराम बांध ले, उसी हालत में कह ले कि अल्लाह मैं उमरे की नीयत करती हूँ और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ ले, बस उसका एहराम शुरू हो गया है, मक्का मुकरमा पहुँच कर अपने पाकी का इंतज़ार करे, जब पाक हो जाए तो पाकी का गुसल करके जाकर अपना उमरा मुकम्मल कर ले, उमरा हो गया। हज भी ऐसे ही आसान है। तो अम्मी आयशा के ज़रिए से उम्मत को मसला मालूम हुआ कि अगर किसी औरत को हज से पहले या हज के बाद, एहराम बांधने से पहले या एहराम बांधने के बाद
उम्रे का सफ़र हो या हज का सफ़र हो, उसके अयाम शुरू हो जाएं तो घबराने की ज़रूरत नहीं, इस पे हज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मसला उसके लिए कुछ तब्दील हो जाता है, वो उसके मुताबिक अमल कर ले। तो आप आगे चलते गए, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र करते हुए आपको 9 दिन गुजर गए, 25 ज़िलक़ादा बरोज़ हफ्ता आप मदीना से निकले हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 29 का ये उस साल ज़िलक़ादा का महीना 29 का था, और आप अलैहि वसल्लम 4 ज़िलहिज्जा बरोज़ इतवार सुबह 10-11 बजे चाश्त के वक्त में मक्का मुकरमा पहुँचे हैं। आपने मक्का शहर से बाहर पड़ाव डाला, काफ़िला रुकवाया, वहाँ ठहरे। अगले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम शरीफ तशरीफ़ ले गए, और आपने वहाँ जाकर उमरा किया, तवाफ़ किया, फिर सही वगैरह जो आमाल थे वो आपने किए। इस दौरान नमाजी नमाज पढ़ रहे होते थे, मेरे आका नमाजियों के सामने से गुज़र रहे होते थे, उम्मत के लिए मसला बता गए कि तवाफ़ करने के दौरान मताफ़ के अंदर अगर कोई आदमी नमाज पढ़ रहा हो, दूसरा आदमी चाहे तवाफ़ कर रहा हो या न कर रहा हो, नमाजी के सामने से गुज़र सकता है। रहमतुल्लिल आलमीन का बड़ा नमूना थे, हर मौके पर रहमत रहमत रहमत। हज़रत आयशा को हैज़ आ गया, रहमत, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, आपके लिए इस तरह भी ठीक है। आप वहाँ पहुँचते हैं मताफ़ में, अगर आप नमाज़ पढ़ने वालों के सामने से ना गुज़रते तो बड़ी मुशक्क़त पेश आ जानी थी। हर वक्त कोई ना कोई आदमी तो नमाज़ पढ़ ही रहा है, किस किस के पीछे से गुज़रेंगे, और उस वक्त तो मुमकिन है गुज़र भी लेते, इसलिए कि मजमा बहुत थोड़ा होता था। लेकिन आज उम्मत कैसे ये करती, जब मजमा माशाल्लाह खचाखच हरम भरा होता है तो कैसे लोग करते कि नमाज़ पढ़ने वालों के पीछे से गुज़रते। तो अल्लाह के नबी ने रहमत के ज़रिए से उम्मत के लिए आसानी कर दी कि वहाँ बैतुल्लाह के गिर्द अगर कोई आदमी नमाज़ पढ़ रहा हो, दूसरा आदमी चाहे तवाफ़ कर रहा हो चाहे वैसे हो, वैसे ही सामने से गुज़र सकता है। वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन। आपने फिर तवाफ़ वगैरह से फारिग होकर फिर आप अपनी रिहाइश गाह पर तशरीफ़ ले गए, और वहाँ से फिर आपने 8 तारीख को सुबह मीना का सफ़र किया। आप मीना गए, 8 का दिन आपने मीना में गुजारा, आपने मीना में कुछ तकरीरें बयानात भी किए, हज से पहले किए या से बाद किए, लेकिन मीना में आपने तकरीरें की जो किताबों में मशहूर हैं, उन तकरीरों में आपने क्या कहा, उन बयानात में आपने क्या कहा, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का ये आखिरी हज, पहला और आखिरी, और आपका सहाबा के साथ इज्तिमा भी आखिरी है, इसलिए कि सब साहब अपने इलाकों को चले जाएँगे। आपने ज़िंदगी भर का निचोड़ उन तकरीरों में बयान किया है, इंशाल्लाह वो मैं बयान करूँगा अगले जुमे में। मीना से फिर जब 9 तारीख हुई, सुबह सूरज तुलू हो गया, सूरज की रोशनी भी ज़रा निकल आई, आप मीना से अरफात पहुँचे। अरफात में आपके लिए खैमा पहले से लग चुका था, आपने जाकर वहाँ आराम फरमाया, उम्मत के लिए दीन बनाया कि अरफात में ज़ोर से पहले पहुँच जाओ तो आराम कर लो, आराम भी सुन्नत है। फिर जब ज़ोहर हो गई, आपने ज़ोहर और असर इकट्ठे अदा की। नमाज इकट्ठे अदा करने के बाद आप अपनी ऊँटनी कुसवा पर सवार हुए और खुले मैदान में आए, और आपने उस वक्त दुआ शुरू की। और जब दुआ शुरू की तो दुआ करने से पहले मुख्तलिफ वाक़यात भी कुछ पेश आए, कुछ इस दौरान भी पेश आए, ज़ोर से लेकर मगरब के दौरान। आप ऊँटनी पर खड़े थे तो आपने हदीस बयान फरमाई हुई है कि जो मैंने पहले यहाँ बयान भी की थी, जो आदमी 9 ज़िलहिज्जा का रोज़ा रखे, अन युकफ़िर सनत अल्लती क़बलहू व सनत अल्लती बादहू, 9 ज़िलहिज्जा का रोज़ा रखने से पिछले एक साल के गुनाह और अगले एक साल के गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। 9 ज़िलहिज्जा को आप अरफात में ऊँटनी पर खड़े हैं तो सहाबा इस परेशानी में हैं कि आपको पता नहीं आज रोज़ा है कि नहीं है। इतने में उम्मे फ़ज़ल के पास एक प्याला था दूध का, उन्होंने सबके सामने प्याला आगे किया, अल्लाह के नबी के सामने ऊँटनी के ऊपर आप बैठे हुए थे, क्या जी आप दूध पी लें, तो अल्लाह के नबी ने सबके सामने प्याला लिया और दूध नोश फरमा गए। सबको बता दिया कि 9 को हाजी के लिए रोज़ा नहीं है, बाकियों के लिए रोज़ा है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। वहाँ तो अरफात में गर्मी होती, परदेश में आदमी खड़ा होता है, साए नाम की कोई चीज़ नहीं होती। ये तो अब जनरल ज़ियाउल हक रहमतुल्लाह अलैह ने कोई वहाँ दरख्त लगवा दिए थे नीम के, तो कोई साया हो गया है, वरना इससे पहले तो सदियों तक अरफात बगैर दरख्त के खुला चटियल मैदान रहा। आपने सबके सामने प्याला पी कर बताया, हाजी 9 ज़िलहिज्जा का रोज़ा ना रखे इसलिए कि मैंने नहीं रखा हुआ, हाजी रोज़ा रखेगा परेशानी में पड़ेगा, तकलीफ़ में पड़ेगा। आपने दीन ही वो बयान कर दिया जिसमें सहूलत हो, दीन ही वो बना दिया जिसमें राहत हो, जिसमें मेरे पैगंबर के रहमतुल्लिल आलमीन का अक्स हो। तो आपने फिर वहाँ लंबी दुआ की, इसी दौरान एक सहाबी ऊँट से नीचे गिरे, एहराम में थे, नीचे गिरे और फौत हुए, शहीद हो गए।
آپ نے فرمایا اسی احرام میں ان کو کفن پہنا دو، یہ قیامت والے دن لبیک اللہم لبیک کہتا ہوا اٹھے گا۔ پھر مغرب کا وقت ہو گیا، آپ نے مغرب تک دعا کی۔ جب مغرب کا وقت ہو گیا تو آپ نے مغرب کی نماز نہیں پڑھی، مغرب کی نماز پڑھے بغیر آپ روانہ ہو گئے۔ پیچھے اسامہ بن زید کو بٹھایا، اونٹنی پر بیٹھ سوار ہوئے، اونٹنی لے کے جا رہے تھے تو اونٹنی اڑ رہی تھی، یعنی تیز دوڑ رہی تھی، آپ نے اس کی لگامیں کھینچیں تو اونٹنی کا سر کجاوے کو جا کے لگا، تو آپ اس کی لگامیں کھینچ کر بیٹھے ہوئے تھے، جب وہ تھوڑی سی چڑھائی آتی تو آپ لگامیں چھوڑ دیتے، تو پھر اس کا زور ذرا ڈھیلا پڑ جاتا تو وہ اونٹنی چڑھتی پہاڑی پر، پھر جب نیچے اترتی تو پھر آپ اس کی لگامیں کھینچ لیتے۔ یہ آپ کا سفر ابھی جاری ہے، اسی حالت میں آپ نے اونٹنی پہ لگامیں پکڑی ہوئی تھیں اور آپ مزدلفہ کی طرف رواں دواں تھے۔ باقی انشاءاللہ اگلے جمعے میں عرض کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی زندگی کی چال ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔